तो दोस्तों, रात भी काफ़ी हो चुका है। टाइम भी देखे 10 बज चुका है। 10। और देखे हाईवे में गाड़ी चल रहा है, ठीक है ना। उधर मेरा स्प्लेंडर बाहर है। एक गाड़ी में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया। देखिए हाईवे से गाड़ी जा रहा है अभी। लॉरी साहब, ये टाई फिट का आवाज़ बहुत आने लगा, तो इसका ऑयल पंप का ओरिंग लगाना पड़ेगा। ओरिंग है ही नहीं अभी। अभी टाइम लगेगा 1-2 दिन। हम लोग कह रहे हैं पार्ट्स मिलता नहीं अवेलेबल। तो दोस्त, इधर खुला हुआ है पार्ट्स, देखिए। इधर ध्यान से देखिए, इसमें टेरे में रॉयल एनफील्ड का टैंक इधर खुला हुआ है। सब यहाँ पे ऑयल पंप। तो दोस्त, ऑयल पंप खुला हुआ है। ऑयल पंप का वायरिंग हम लोग को लगाना है, ठीक है ना। और जो ये साउंड है टिक टिक, वो 80% बंद हो जाएगा और चलेगा, पक्का चलेगा। 80% बन जाएगा। अभी बहुत आदमी बोले 100% है भाई, वो रिपेयर होगा। रिपेयर, ठीक है ना। 80% का 90% ही चलेगा। तो टाइम लगेगा, 1-2 दिन टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो हम लोग का एरिया में जो शोरूम है, हम बोलते हैं गाड़ी लेकर बाहर सेलिंग का यह नहीं है, परमिशन नहीं है हम लोग का। मैनेजर बढ़ता है तेन, और छोड़ो ये सब नफरा, छोड़ो कोई बात नहीं। तो ये सब ओरिंग लगाएंगे और बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों, आज फटाफट से हम गाड़ी घुसाते हैं अंदर, और हमको निकलना है घर। और रात भी काफ़ी हो चुका है, काफ़ी रात हो गया। तो दोस्त, अभी ज़्यादा देर नहीं रुक सकेंगे हम। फटाफट से हम निकलते घर।